इसको पॉप साउंड कहते हैं। दिस इज अ पॉप साउंड। अब देखें विद द पैसेज ऑफ टाइम, जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है, स्पीड ऑफ रिएक्शन क्या हो रही है? आप देखें रिएक्शन की स्पीड बढ़ गई है। ये कौन सी गैस, ये क्या सीन हो रहा है? ये हाइड्रोजन गैस है।